ट्रैक्टर है ढिल्ली सिंह जिन्हें कहते सब तो वध गन्ना कहते शुगर मिल के लाया तो आ ट्रैक्टर नूं बैन है ते ताड़ियां जोरदार मारते भी इन्ना गन्ना मुड़ के जो लैके आए तो ट्रैक्टर जिहड़ा जांच किया जाएगा। सरकारी बैन है ओ जड्डी उन्हां कम्मां दा ही फैन है।